वल्चर। इसको बाकी पक्षियों से अलग माना जाता है क्योंकि ये वाकई में सबसे अलग है। आज तक हिस्ट्री में सबसे ज्यादा ऊंचाई पर ज्यादा उड़ान रूपेल्स वल्चर की है, जो 1973 में आइवरी कोस्ट में 37,000 फीट की ऊंचाई पर नोटिस किया गया था। इतनी ऊंचाई पर ऑक्सीजन की कमी से दूसरे पक्षी कभी जिंदा ही नहीं बच पाएंगे। एक हवाई जहाज भी मैक्सिमम 35,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ता है। अगर इनके खाने की बात की जाए तो इनका खाना भी बाकी सभी पक्षियों से अलग है क्योंकि ये सड़ा हुआ मांस खाते हैं। ये अपने खाने में 80 to 90% हड्डी को शामिल करके उन्हें आसानी से पचा सकते हैं। और हाँ, अगर आपको भी साइंस में दिलचस्पी है तो हमारे साथ जुड़ सकते हो।